close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. सिस्टम में आने के बाद में हमें क्या करना है, ये दोनों फाइल चाहिए। एक फ्लैश फाइल है और एक फ्लैश टूल है। तो देख सकते हैं ये दोनों हैं। तो सिंपली क्या करना है, इसे ओपन कर लेना है और टूल का ओपन कर लेना है। एंटीवायरस डिसेबल करके रखना है क्योंकि ये टूल को खा लिया है, इसलिए ये देखिए स्टेक हेयर कर लेना है आपको। स्टेक हेयर करने के बाद हमको क्या करना है, ये यहाँ टूल जो है उसको ओपन कर लेना है। देखिए ये ओपन हो रहा है, तो ओपन होने देते हैं। यहाँ मेरा फाइल है, ये डाटाबेस है, यहाँ डाउनलोड फाइल है। तो हम सिंपली क्या करेंगे, हम इसे मिनिमाइज करेंगे और यहाँ जो स्केटर फाइल है हमें सेलेक्ट कर लेना है, स्केटर फाइल। तो हम डेस्कटॉप में रखे हुए हैं, तो हम डेस्कटॉप को सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद में हम यहाँ फाइल को दिखाएंगे। तो फाइल हमने दिखा दिया है। फाइल दिखाने के बाद में आपको क्या करना है, यहाँ जाना है फॉर्मेट पे, फॉर्मेट मैनुअल फॉर्मेट प्लस, और यहाँ देखिए टेस्ट, यहाँ एड्रेस कॉपी कर लेना है। एड्रेस कॉपी करके यहाँ पेस्ट करना है, और यहाँ साइज जो है साइज भी कॉपी कर लेना है, और साइज के भी यहाँ से पेस्ट कर देना है। तो यहाँ पेस्ट नहीं हो रहा, तो सिंपली बैक करेंगे और 0x1 और देख लेंगे क्या वो 0 है, इसमें लगा हुआ 5 गो है, तो 1 2 3 4 5। तो यहाँ 5 लिख दिए हैं 0, और यहाँ सिंपली क्या करना है, स्टार्ट पे बटन ओके दबाना है। स्टार्ट बटन को दबा दिए, और यहाँ क्या करना है, इन लोगों को मैं फोटो बैटरी लगाऊंगा और यहाँ से फोटो वायरल यहाँ लगा देंगे और कनेक्ट कर देंगे। देखिए मेरा बाईपास हो चुका है, तो सिंपली हम निकालेंगे। Close till I get up. Time is barely on our side.
what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow. फ्रेंड, ये जो मोबाइल है ये Mobiistar है। इसकी मॉडल है C1 लाइट। इसमें FRP लगा हुआ था और हमने फॉर्मेट करके फ्लैश किया, इसका FRP निकल गया और इसमें प्रॉब्लम IMEI नंबर का आ चुका है। तो हम इसे IMEI रिपेयर करेंगे। चलिए देख लेते हैं। तो फ्रेंड, ये मेरा टूल है MTK, और हमें क्या करना है इसे फ्रेंड, आपको क्या करना है, यहाँ से डिफ़ॉल्ट रहने देना है, ये भी डिफ़ॉल्ट रहने देना है, यहाँ से कनेक्ट कर देना है। और USB केबल जो है माइनस बटन दबाकर और सिंपली आपको केबल से अटैच कर लेना है। और क्या करना है, देखिए कनेक्ट हो रहा है मेरा फ़ोन। कनेक्ट होने देते हैं। देखिए मेरा फ़ोन कनेक्ट हो चुका है, यहाँ कोड बता चुका है। और यहाँ से हम डाटा बेस ओपन कर लेते हैं। यहाँ सक्सेस हो गया है। और यहाँ क्या करते हैं, IMEI रिपेयर। तो यहाँ जाएंगे, यहाँ पेस्ट करेंगे। पेस्ट करने के बाद ओके, यहाँ कॉपी करेंगे
पेस्ट करेंगे। ओके, सक्सेसफुल, और यहाँ माइनस करेंगे। फ्रेंड देख सकते हैं इसका ईमेल नंबर क्रॉप था और हमने ईमेल नंबर रिपेयर किया। और देखिए इसमें ईमेल नंबर रिपेयर हुआ या नहीं चेक कर लेते हैं। तो देखिए ईमेल नंबर रिपेयर हो चुका है और इसमें नेटवर्क नहीं आ रहा है। तो क्या करेंगे, हम पहले देख लेते हैं इसका सेटिंग। देखिए यहाँ 4G आ चुका है। तो फ्रेंड अगर ईमेल नंबर के प्रॉब्लम होगा तो ऐसे ही आप सॉल्व कर सकते हैं। तो मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और नए हैं चैनल में तो सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अस्सलाम वालेकुम।